हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में आपके साथ मैं स्नीजिंग चैलेंज शेयर करने वाली हूँ। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। लास्ट टाइम मैंने बर्प चैलेंज आपके साथ शेयर किया था, तो उसमें भी मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला था। और उस वीडियो पर भी और मेरी दूसरी जो वीडियोज़ हैं, व्लॉग्स हैं, उन पर भी रिक्वेस्ट आई थी कि स्नीजिंग चैलेंज करिए। और तो अब मैं इस वीडियो में स्नीजिंग चैलेंज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और पहले भी मैं 3 या 4 आई थिंक वीडियोस बना चुकी हूँ स्नीजिंग चैलेंज पर। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जा करके चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैलेंजिंग वीडियोस वाले प्लेलिस्ट पे। प्लेलिस्ट पे आप क्लिक करोगे तो सारी प्लेलिस्ट निकल आएंगी उसमें, तो आप वहाँ जा करके चेकआउट कर सकते हो। तो इस चैलेंजिंग वीडियो को चलिए अब आगे बढ़ाते हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। ऑल्सो अगर आप बर्प चैलेंज का और सेकंड पार्ट देखना चाहते हैं, फर्दर पार्ट्स देखना चाहते हैं आप, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। या स्नीजिंग चैलेंज का भी और पार्ट देखना चाहते हैं तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस स्नीजिंग चैलेंज में मैं लूँगी लीफ लूँगी, और ये है करी पत्ते की डंडी छोटी वाली, और ये उसी की डंडी है, मतलब मैं उसमें से लीव्स निकाल दी हैं। और ये ग्रास है, घास है। तो इन 3 चीज़ों से मैं करूँगी आज अपना स्नीजिंग चैलेंज। तो चलिए स्टार्ट कर। ओके, तो सबसे पहले मैं इस करी लीव्स की, तो पत्ती इसमें से लीव्स निकाल दी मैंने, इससे स्नीजिंग चैलेंज करूँगी। तो चलिए इसे डालने से नोज़ में सबसे पहले खुजली खुजली सी होती है। और मैंने लास्ट टाइम जो स्नीजिंग चैलेंज की थी उस पर मुझे कमेंट्स आए थे कि प्लीज़ मोर वीडियोस करिए स्नीजिंग चैलेंज की। तो काफ़ी टाइम से मेरे पास टेस्ट पड़ी हुई है, तो आई थिंक कि मुझे अब करना चाहिए, क्योंकि बहुत डिले भी हो गया है। मैंने बीच में भी काफ़ी वीडियोस नहीं डाली थी। ओके, सो मेरी आँखों में आंसू से आ गए। आते आते रह जाती है। सबसे पहले आ गई है, आई थिंक एक और आ रही है। ओके, सो 2 आ गई है मुझे इससे। और पता है, छींक मारने के बाद ऐसा होता है कि सर से आपका घूम जाता है। एंड कुछ लोग बोलते हैं इतनी ज़्यादा, मतलब हम लोग मेहनत करते हैं स्नीजिंग चैलेंज। मेरा नेचुरल रहता है हमेशा, मुझे बहुत जल्दी छींक आ जाती है। आप जितने भी देखोगे ना, कोई भी फेक स्नीज नहीं है उसमें। तो बहुत सारे लोग फिर भी कमेंट करते हैं कि रियल स्नीज पे बनाइए, रियल स्नीज। तो ये रियल ही है, ऐसी ही होती है रियल। और अच्छी अच्छी ऐसे करके थोड़ी आपको दिखाएंगे हम। तो ओके, मेरा तो इससे कंप्लीट हो गया है। तो 1 होल में मैंने डाला था। नेक्स्ट पे करती हूँ मैं इसी से अभी नेक्स्ट वाले में। जुकाम सा हो जाता है। और ये फ़नी वीडियो है, ये कोई ऐसी वीडियो नहीं है कि इस पर आप कोई गलत कमेंट करें। और ये नॉर्मल सी वीडियो है। तो जो लोग गलत कमेंट करते हैं, पहले वो खुद को देख लें कि वो खुद कैसे हैं, तो तब गलत कमेंट करें।
किस तरीके की वीडियो बना रही हूँ, ये कैसी वीडियो है। यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस भी देखना पसंद करते हैं लोग एंटरटेनमेंट के लिए, तो इसीलिए हम लोग ये बनाते हैं, क्योंकि आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं इसीलिए। अगर रिक्वेस्ट नहीं आएगी तो हम लोग क्यों बनाएंगे, है ना। तो पहले गलत कमेंट करने से पहले आप एक बार चेक कर लीजिए अपने कमेंट को कि आप किस तरीके के कमेंट कर रहे हैं। ओके, सो इससे अब नहीं आएगी आई थिंक, मुझे मैं बाद में ट्राई करके देखूँगी। तो चलिए नेक्स्ट चीज़ यूज़ करते हैं स्नीज़ के लिए। नेक्स्ट मेरे पास एक करी लीव ही है और इस पर लीव्स लगी हुई हैं, तो इससे ट्राई करते हैं। मैं ऊपर की 2 लीव्स निकाल दूँगी बाद में, पहले क्योंकि ये मेरे नोज़ में घुसेगा नहीं लीव के साथ, तो थोड़ी सी ऊपर की मैं लीव्स निकाल देती हूँ इस तरीके से। ये देखिए, बस मैंने इतनी निकाली है। इसमें ऊपर ना थोड़ी सी हल्की सी देखिए, सॉरी लीफ लगी रह गई है ये। इससे करते हैं हम अपना सीजन चैलेंज का नेक्स्ट स्टेप। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। मैंने इस वाले में कर लिया था, तो मैं इसीलिए इस तरफ से कर रही हूँ, राइट साइड से। वैसे आजकल किसी को छींक आती है तो हमें डर लग जाता है और मैं छींक ला रही हूँ। मतलब कोई छींकता है ना आसपास तो हम लोगों को डर लग जाता है ना कि कहीं से वो ना हो बीमारी जो चल रही है। हम उसका नाम ले सकते हैं यूट्यूब ने बैन कर रखा है उसका नाम लेना अपने वीडियोज़ में, नहीं तो वो कभी कभी ऐसे करता है कि कभी मोनेटाइज़ नहीं करता हमारी वीडियो को, कभी कुछ कर देता है। उसका नाम नहीं ले सकते, पर आप सभी समझते हैं कि हम किसका नाम ले रहे हैं, किस बीमारी का। तो छींक आती किसी को कितना डर लग जाता है घर में, तो खांसी आ जाती है। तो चलिए देख वन दो आ गई मुझे, इससे भी, तो मुझे दोनों से आ गई, इससे भी आ गई। थोड़ी सी ना थिक है, ये थोड़ी सी थिन है, आप देख सकते हो। ये थिन है थोड़ी सी, ये थिक है, तो मुझे इससे भी आ गई है और इससे भी आ गई है। इससे नेक्स्ट ट्राई करती हूँ मैं इस वाले में, मतलब लेफ़्ट में। अभी राइट से किया था। ओके, सो दौरा से, इससे तो मुझे दौरा भी ही आ गई लीव से, और थोड़ा सा सर घूम जाता है छींकने के बाद। तो अब मेरी लास्ट हथियार रह गया है, ये घास है। ये आपको लग रही होगी कि ये लकड़ी है, लेकिन लकड़ी नहीं है, सूखी हुई घास है ना, उसकी लकड़ी है। और ये मेरे ही बाहर घर के लगी हुई है, तो वहीं से मैंने ली है। ये ऐसा नहीं है कि मैं कहीं जाकर के लाई हूँ स्पेशली। अभी तो वैसे भी कहीं जाना नहीं हो रहा है। सो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इस नोज़ में करते हैं, देन इस पे करेंगे। और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर तो क्योंकि बहुत कम लोग करते हैं, तो लाइक कर दीजिएगा एक। और अगर आपको नेक्स्ट पार्ट देखना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। ये काफ़ी थिक है और सूखी है, तो इससे आई तो अभी तक आएगी, अभी तक तो नहीं आई।
फीलिंग भी नहीं आई, वो चुलचुली होने लगती है ना, वो भी नहीं हो रही है नोज़ में, आ जाए। इससे नहीं आ रही है तो एक बार और ट्राई करती हूँ मैं, शायद आ जाए। पता चल जाता है कि आपको आएगी चीख या नहीं आएगी, तो मुझे पता चल रहा है कि इससे नहीं आएगी। आई थिंक आ रही है। तीसरी आ रही है, 2 आ गई। सो मैं इसमें भी करके देखती हूँ, शायद इसमें भी आ जाए। तो इतना ज़्यादा एफर्ट करने के बाद भी अगर कोई कमेंट करता है ना कि फेक स्नीजेस, तो बहुत बुरा लगता है। अगर किसी को कमेंट करना हो तो प्लीज़ कमेंट मत करिएगा कि फेक स्नीजेस हैं। सो दैट्स इट। इसके बाद नहीं आएगी मुझे बिल्कुल भी चीख। मैंने आपको तीनों चीज़ों से करके दिखा दिया है स्नीजिंग चैलेंज, और ये बिल्कुल रियल स्नीजेज है, कोई भी फेक स्नीज नहीं है। आप खुद पता चल जाता है, सामने वाला देखता है ना, कर लगाता है तो उसे खुद पता चल जाता है। नहीं तो कुछ लोग होते हैं जो बस कमेंट करके चले जाते हैं। प्लीज़ फुल वॉच करिएगा वीडियो को, ओके। सो चलिए, ये वाला वीडियो हो गया है मेरा यहाँ पर एंड। अगर आपको और पार्ट देखने हैं स्नीजिंग चैलेंज के तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शंस में। मैं बिल्कुल कोशिश करूँगी कि आपके कमेंट्स को पढूँ और उस पर अमल करने की कोशिश करूँ। वैसे मैं बनाऊँगी नेक्स्ट पार्ट स्नीजिंग चैलेंज का, तो आपको किस चीज़ से देखनी है वो आप बता सकते हैं। ग्रास से, लीफ से और लकड़ी से तो मैंने कर दिया है। तो कैसी लगी आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, मिलते हैं आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, घर पर रहिए, बाहर मत निकलिए जब तक कि कोई बहुत ज़रूरी काम ना हो। और ये बिल्कुल घर पर ट्राई मत करिएगा, नहीं तो किसी को भी गलतफहमी हो सकती है आजकल के टाइम में अगर आप छींकोगे तो। चलिए, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।